अस्सलामुअलैकुम दोस्तों ये वीडियो मैंने 10 से 15 किलोमीटर सफ़र करके आप लोगों के लिए बनाया है। अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी करें। ये पहाड़ी मेरे घर से काफ़ी नज़दीक है, मतलब स्टार्टिंग इसका काफ़ी नज़दीक है। तो यहाँ से मैंने अपनी सफ़र शुरू की। उसके पहाड़ी पे चढ़ने में काफ़ी मुश्किलात होते हैं, सांस फूलने लगता है। पहाड़ का एक सतह तो मैंने क्रॉस कर लिया, अब हमवार रास्ते पे सफ़र कर रहा हूँ। बारिश होने के बाद मैंने अपनी सफ़र शुरू की, लेकिन मुझे पता नहीं था कि बीच रास्ते में दोबारा बारिश होगा, जिससे मुझे काफ़ी मुश्किलात हुई। उस पहाड़ी की निस्बत ये काफ़ी पथरीली पहाड़ी है। इस टाइम मुझे बारिश ने बहुत ही ज़्यादा तंग किया हुआ था, तो मैं कहीं साइड पर बैठ गया। और अब मैं सतह ज़मीन से काफ़ी ऊपर हूँ। नीचे छोटा सा गांव है, शहर है। इस टाइम बारिश भी चल रहा है और मैं भी अपनी सफ़र पर गामज़न हूँ। और रास्ते में बहुत ही खूबसूरत दुम्बा और साथ में कुछ बकरे और बकरियाँ मिल गई। और अब सफ़र अख्ताम पर पहुंचा है। मैं वापस घर की तरफ रवाना हूँ और ये जो खूबसूरत शहर नज़र आ रहा है, यहाँ पे मैं रहता हूँ। और पूछना ये था कि चैनल को मेरा सब्सक्राइब कर लिया है आप दोस्तों ने? अगर नहीं तो लाजमी करें।